हरे भरे गांव के कोने में एक बिल्ली रहती थी। एक दिन उसे झाड़ियों में एक छोटा सा मुर्गी का बच्चा मिला जो रास्ता भटक गया था। पहले तो बिल्ली ने सोचा ये तो स्वादिष्ट खाना है लेकिन जैसे ही उसने चूजे को कांपते हुए देखा उसका दिल पिघल गया। वह बोली, डर मत छोटे, मैं तुम्हें घर पहुंचाऊंगी। बिल्ली धीरे धीरे चलकर चूजे को उसकी माँ तक ले गई। मुर्गी ने अपने बच्चे को देखा और खुशी से पंख फैला लिए। बच्चा बिल्ली की ओर देखकर बोला, धन्यवाद दीदी। बिल्ली मुस्कुराई और सोचने लगी,